हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विराज और लेकर आ गया हूं आपके लिए एक और नया वीडियो। ये वीडियो है 12 नवंबर 2017 को हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट की ग्रुप सी के एग्ज़ाम की टाइपिंग से रिलेटेड। जी हाँ, जिन लोगों को लगता है कि उनका ग्रुप सी का प्री क्लियर हो जाएगा और वो लोग कट ऑफ मेरिट से ज़्यादा नंबर लेकर आ सकते हैं और टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई हो सकते हैं, तो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा। कुछ लोगों ने मेरे पास मेल और कॉल करके पता करने की कोशिश की है कि क्या टाइपिंग टेस्ट के मार्क्स जुड़ेंगे, कि क्या टाइपिंग टेस्ट कितने मार्क्स का होगा। तो ये वीडियो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि जी हाँ, टाइपिंग टेस्ट के मार्क्स जुड़ेंगे। 25 मार्क्स के दो पोर्शन दिए गए हैं, हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग। तो इंग्लिश टाइपिंग 25 नंबर का होगा और हिंदी टाइपिंग भी 25 नंबर का होगा, जिसमें कि आपको हिंदी टाइपिंग में 25 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड मांगी है और इंग्लिश टाइपिंग में मांगी है आपकी 30 वर्ड पर मिनट की। टाइपिंग में नंबर किस तरह से मिलेंगे ये मैं इस वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कोई दिक्कत हो कमेंट करके पता कर सकते हैं, और हमारे नए व्यूअर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए पहले देखते हैं हिंदी टाइपिंग के बारे में। जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा, हिंदी टाइपिंग की नेट स्पीड मांगी है 25 वर्ड्स पर मिनट, और अगर आप लोग निकालते हैं विद 100% एक्यूरेसी तो आपको मिलेंगे पूरे 25 मार्क्स। उसी तरह अगर आप 25 की स्पीड निकालते हैं विद 90% एक्यूरेसी तो आपको मिलेंगे 21 मार्क्स। 25 की स्पीड और 85 की एक्यूरेसी के साथ आपको मिलेंगे 18 मार्क्स। ये बात ध्यान रखिए कि अगर आप लोगों के पास 25 की स्पीड मांगी है और अगर आप 25 से प्लस निकालते हैं तो उससे कोई फायदा नहीं होगा, कोई फायदा नहीं होगा अगर आप 25 से प्लस निकालते हैं। इसलिए आप लोग सबसे पहले अपनी एक्यूरेसी पर ध्यान दें। अगर आप लोगों को हिंदी में 25 की स्पीड मांगी है तो आप 100% एक्यूरेसी से निकालें 25 की स्पीड, ताकि आप लोगों को फुल मार्क्स मिल सके। क्योंकि अगर आप लोग निकालते हैं 22 की स्पीड विद 100% एक्यूरेसी तो भी आपको 22 मार्क्स मिलेंगे। तो इससे अच्छा 25 की स्पीड निकालकर 90% एक्यूरेसी के साथ 21 मार्क्स लेने से अच्छा है 22 की स्पीड निकालकर 100% एक्यूरेसी से 22 मार्क्स लिए जाएं। 22 की स्पीड विद 90% एक्यूरेसी के साथ आपको 18 मार्क्स मिलेंगे और 22 की स्पीड विद 85% एक्यूरेसी के साथ आपको 16 मार्क्स मिलेंगे। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा आपसे, आप लोग अपनी स्पीड बढ़ाने से अच्छा है अपनी एक्यूरेसी पर ध्यान दें। स्पीड से कुछ नहीं होगा, एक्यूरेसी से होगा। अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है तो आप लोगों को अच्छे मार्क्स मिलेंगे। बात करते हैं इंग्लिश टाइपिंग की। तो इंग्लिश टाइपिंग में आप लोगों को पता होगा नेट स्पीड 30 मांगी है। 30 स्पीड निकालकर अगर आप 100% एक्यूरेसी से निकालते हैं तो आपको 25 मार्क्स मिलेंगे। 30 की स्पीड अगर आप 90% एक्यूरेसी से निकालते हैं तो आपको 20 मार्क्स मिलेंगे। 30 की स्पीड अगर आप 85% एक्यूरेसी से निकालते हैं तो आपको 18 मार्क्स मिलेंगे। इसी तरह अगर 25 की स्पीड निकालते हैं विद 100% एक्यूरेसी तो आपको 20 मार्क्स मिलेंगे। आप 30 की स्पीड निकालकर 90% एक्यूरेसी से भी उतने ही मार्क्स लेंगे जितने कि आप 25 की स्पीड 100% एक्यूरेसी से निकाल कर लेंगे। तो यहाँ पर सारा खेल एक्यूरेसी का है। जितनी ज्यादा एक्यूरेसी होगी उतनी ही ज्यादा मार्क्स मिलेंगे। तो नेट स्पीड से अगर आप लोगों को कोई फायदा नहीं होगा। अगर 30 मांगी है तो आप 30 ही निकालें, 25 मांगी है तो आप 25 ही निकालें। 40-50 निकालने से कोई फायदा नहीं है। जितनी स्पीड मांग रहे हैं उतनी ही स्पीड निकालें और अच्छे मार्क्स लें। अगर इस वीडियो में आपको कोई भी दिक्कत हो आप कमेंट करके पता कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। न्यू कमर्स, जो न्यू लोग देख रहे हैं वीडियो, उन लोगों से सजेस्ट करूंगा प्लीज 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको न्यू न्यू वीडियोस अपलोड होती रहे। क्योंकि मैं लगातार इलाहाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड न्यू वैकेंसीज, न्यू वीडियोस, जो भी वीडियो आ रही हैं, जो भी मुझे पता चल रहा है, मैं उसकी वीडियो लगातार आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, प्लीज लाइक कीजिए वीडियोस। थैंक यू।